ये है अल्लाह की बनाई दुनिया की सबसे चालाक पक्षी। इसके सामने सारे इंजीनियर फेल हैं। इस पक्षी का नाम है पेंडुलियन टिट, जो अपने एक यूनिक घोंसले की वजह से जानी जाती है। दरअसल ये पक्षी अपना घोंसला इतनी चालाकी से बनाती है कि इसके बच्चों को कोई छू भी नहीं सकता, क्योंकि सबसे पहले तो ये अपना घोंसला पेड़ की टहनी के सबसे आखिरी में बनाती है, जिससे कि कोई बंदर या भालू वहाँ तक ना पहुँच पाए। उसके बाद अगर कोई सांप या छिपकली वहाँ तक पहुँच भी गया तो भी बच्चों का कुछ नहीं बिगाड़ सकता, जिसे वो हमेशा ढक कर रखती है। मतलब सेफ्टी की फुल गारंटी है। तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे?